नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। आपका अपने YouTube चैनल शिवम हेल्थ केयर में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम सर्दी जुकाम के बारे में बात करेंगे कि जुकाम क्या है, यह क्यों होता है, इसके होने का कारण और लक्षण क्या है, तथा साथ ही यह भी जानेंगे कि जुकाम से राहत पाने का घरेलू उपाय क्या है। दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि आज का वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है। आइए अब जानते हैं कि जुकाम क्या है। दोस्तों, जुकाम को नजला, रिनिटिस या नासोफारिंगिटिस भी कहते हैं। यह श्वसन तंत्र के संक्रमण के कारण होने वाला रोग है। इसमें व्यक्ति की नाक प्रभावित होती है। सामान्य जुकाम वायरस के संक्रमण के कारण होता है। जुकाम होने का सबसे आम कारण राइनो वायरस का संक्रमण है। जुकाम में व्यक्ति के नाक से पानी बहने, छींक आने, गले की खराश, नाक बंद होना जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इस तरह की समस्या होना ही जुकाम कहलाता है। आइए अब जानते हैं जुकाम होने के लक्षण क्या है। दोस्तों, जुकाम में आप लोगों को इस तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। नाक से पानी बहना, नाक में खुजली होना, गले में खराश, नाक बंद होना, सिर में दर्द एवं भारीपन, आंखों में जलन, खांसी, बुखार, छींक आना आदि जैसे जुकाम होने के लक्षण हैं। आइए अब जानते हैं कि जुकाम होने के कारण क्या है। दोस्तों, जुकाम वायरस के संक्रमण के कारण होता है। 200 से अधिक वायरस जुकाम होने के कारण माने गए हैं, लेकिन मुख्य रूप से निम्न 2 वायरस ही सामान्य जुकाम के लिए उत्तरदायी होते हैं। नंबर 1 कोरोना वायरस, नंबर 2 राइनो वायरस। दोस्तों, जुकाम से पीड़ित होने के कई कारण हो सकते हैं। मौसम में बदलाव होने पर कई लोगों को जुकाम हो जाता है, तो अनेक लोग अधिक ठंडी चीज खाने, नमी युक्त वातावरण में रहने से भी जुकाम से ग्रस्त हो जाते हैं। आमतौर पर जुकाम होने पर लोग सीधे एलोपैथिक दवा का प्रयोग करते हैं, लेकिन आप जुकाम का इलाज घरेलू उपायों से भी कर सकते हैं। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको जुकाम क्या है तथा इसके कारण और लक्षण क्या है अच्छे से समझ में आ गया होगा, तथा जुकाम के घरेलू इलाज के बारे में हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे। दोस्तों, अगर आपको यह स्वास्थ्य संबंधी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और हाँ दोस्तों, आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा कि जुकाम के घरेलू इलाज के बारे में किसे किसे जानना है। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे ऐसे ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी के साथ। तब तक आप सभी स्वस्थ, मस्त एवं हमेशा मुस्कुराते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।